दूसरी कॉमन कंप्लेन जो बच्चों के केसेस में ज़्यादा सुनने को मिलती है वो गला ख़राब, खांसी, ज़ुकाम, जो बच्चों को बहुत जल्दी हो जाता है। अब इसके बहुत सारे रीज़न्स होते हैं। वेदर चेंज सबसे पहले अफेक्ट करता है। हर बदलते मौसम में बच्चों का गला ख़राब हो जाता है। कुछ भी बच्चे खट्टी चीज़ खा लेते हैं, खट्टी वाली कैंडी, टैंगी फ्लेवर के चिप्स, केचप, एनीथिंग। कुछ केसेस में बच्चों को कॉमन एलर्जीज़ भी होती हैं और कुछ पर्टिकुलर सब्सटेंस से भी एलर्जी होती है, लाइक डस्ट और टू पोल्यूशन, या अस्थमा के केसेस भी हो जाते हैं, वो भी एलर्जी में ही आता है। फिर एडेनॉइड्स और टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम भी कॉमन रहती है। अब होम्योपैथी में ये चीज़ सदियों से ठीक होती आई है और आज भी हो रही है और बहुत से केसेस ठीक हुए भी हैं। होम्योपैथी में 3 फाइनल डोजेस जाते हैं जो कि दिए जाते हैं जब गला अक्यूट कंडीशन से, जो उस टाइम पे प्रेजेंट प्रॉब्लम है, उससे अच्छे से ठीक हो जाता है और उसके बाद दोबारा ये प्रॉब्लम्स नहीं होती। तो इन प्रॉब्लम्स के लिए सबसे बेस्ट तरीके से अगर आप ट्रीटमेंट चाहते हैं तो यू कैन डेफिनेटली कम, अदरवाइज यू कैन फॉलो द टिप्स and care methods provided to you in the coming post ahead. Thank you.